आज का वीडियो काफ़ी एडवेंचरस तरीके से चालू हुआ है। देखो इतनी तेज़ बारिश, हाईवे पे भी काफ़ी ट्रैफिक है और हाईवे पे 4 पैचेस पे इतना ज़्यादा पानी जमा हुआ था ना कि लाइक बाइक वाले बीच बीच में बेचारे सब फंसे हुए पड़े थे। लाइक पानी के बीच में एक बाइक वाला खड़ा है, दूसरा बाइक वाला उसे पुश कर रहा है। लाइक ऐसे सीन चल रहे थे और ये घंटे भर भी नहीं हुई है बारिश, लेस देन एन आवर, और ये हाल है। हम लोग जिम पहुंच गए, तो चलो। वैसे आज हम लोग लेग्स ट्रेन करने वाले हैं। पूरा का पूरा जूता गंदा हो गया बारिश का। ये एक ही चीज़ मुझे नहीं पसंद, आप जूते धो के लाओ, गलती से एक बार मिट्टी में पैर रखोगे पूरे के पूरे जूते की वाट लग जाएगी। हम लोग स्टार्ट करेंगे आरडीएल्स, उसके बाद स्मिथ मशीन, नॉट स्मिथ मशीन, पेंडुलम स्क्वाट्स, और उसके बाद काफ रेजेस स्टैंडिंग वाले। ये 3 मेजर एक्सरसाइजेज और बीच में 1-2 मशीन यूज़ करेंगे तो वो फिर डन। पहला एक्सरसाइज आरडीएल और ये है पहला सेट। इस बार 80 केजीज हैं। लास्ट टाइम 70 केजी के साथ 11 रेप्स थे। 2.5 केजी का वेट नहीं है, तो मैं बोला सीधा हम 80 पे जंप करेंगे। देखते हैं 80 से कितने रेप्स होंगे। हो गया, नॉट बैड। 7 रेप्स बोल सकते हो। मैंने वो जो एक ड्रॉप करके एक और रेप लिया था, अगर उसे काउंट करो तो 8 रेप्स हो जाएंगे। नॉट बैड। तो अब हमें बस इस 7 रेप को भी 10 रेप तक पुल करना है, फिर विल इंक्रीज, और ऐसे हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। मेरे माइक्रोफोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी इस पॉइंट पर, और मुझे अभी पता चला एडिट करते समय, वाह। तो इसके बाद के जो भी वर्कआउट के फुटेज है वो मैं एक सॉन्ग के साथ अच्छे से पैचअप करके डाल दूंगा, और हम लोग सीधा मिलेंगे वीडियो के एंड पे। बस इतना ही बोलना था। बाय बाय।
और वी आर डन। नाइस वर्कआउट सेशन कम्स टू एन एंड। चलो घर पे। हाँ, क्या शांति लगी। बाहर इतना हल्ला गुल्ला चल रहा था, यहाँ पे आके एकदम शांत। चलो घर पे।